दोस्तों, यह है वोडाकोफ डीएमआर सिर्फ। इसमें एम्ब्रोक्सोल, गुइफिनेसिन, सेटिरिजाइन और डेक्स्ट्रोमेटोरफान जैसे इंग्रेडिएंट्स होते हैं, जो खांसी को कंट्रोल करते हैं, सीने की जमावट को कम करते हैं और एलर्जी के लक्षणों से राहत देते हैं। ये सिर्फ खांसी और कंजेशन के लिए काफी असरदार माना जाता है। तो दोस्तों, ये थी छोटी सी जानकारी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।